तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त सुधा करती हूँ और आपका स्वागत करता हूँ एक बहुत ही नई वीडियो में, जिसमें आपको बताने वाला हूँ कैसे कर सकते हैं आप इस टाइप की रेन कॉन्सेप्ट फोटो एडिटिंग, जो कि काफ़ी मस्त लगती है, जो जिगर vandarwala की कॉन्सेप्ट फोटो एडिटिंग है। तो फोटो एडिटिंग सीखने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कर लेता हूँ पिक्सार्ट और आपको बताता हूँ कैसे कर सकते हैं आप रेन कॉन्सेप्ट फोटो एडिटिंग, जो कि अभी आपने मेरी स्क्रीन पर देखी होगी। तो ये रहा पिक्सार्ट एप्लीकेशन में, इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से सब मैं बैक कर लेता हूँ। पहले ये रहा हमारा बैकग्राउंड। तो ये जो बैकग्राउंड है आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप बिना किसी परेशानी के बैकग्राउंड को डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपनी फ़ोटो में यूज़ कर सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, अपना जो मॉडल का PNG है उसे ऐड कर लेना है। तो PNG बनाना अगर आपको नहीं आता तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हो उस वीडियो में कि कैसे आप अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड इरेज करें। तो यहाँ पे आप देखिए एक इफेक्ट है काला काला, वहाँ पे आपको इसे सेट करना है, जहाँ पे रियलिस्टिक लुक आएगा, सिर्फ शैडो है वहाँ पर। देखिए यहाँ पे ये सेट हो चुका है गाइस। उसके बाद आपको इसकी साइज़ अपने हिसाब से रख लेनी है और इसे कर देना है टिक। तो हो गया टिक। और उसके बाद स्टार्ट करते हैं अगली एडिटिंग। तो अगले के लिए अभी हमारा ड्रॉ टूल पर जाना है और यहाँ पर आप देखिए कि अभी शैडो नहीं तो शैडो बनाएंगे हम। यहाँ पे देखिए ब्रश वाले ऑप्शन पर साइज़ देख सकते हैं। साइज़ आप अपने हिसाब से रखिएगा, ओबेसिटी को 6-7 पे रखिएगा और हार्डनेस यहाँ पे दिख नहीं रही, लेकिन हार्डनेस आपको अराउंड 1 या 2 पे रखनी है। तो यहाँ पे मैं देखिए यहाँ पर हल्के हल्के से आपको शैडो बनानी है। ज़्यादा उस पर अगर आप ज़्यादा देर तक करेंगे तो ब्लैक सा इफेक्ट आ जाएगा, जो आपकी फ़ोटो में बिल्कुल आपकी फ़ोटो को ख़राब कर सकता है। इसलिए हल्के से आपको हल्के हाथों से शैडोज़ बनानी है। तो क्या अगर आपकी शैडो ज़्यादा हो गई है तो उसे आप रब भी कर सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर थोड़ी सी शैडो बची है तो पैरों के नीचे मैं बना देता हूँ। शैडो ज़्यादा हो गई तो आप लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओबेसिटी से इसको सही कर सकते हो। तो मैं अराउंड 80 रखूँगा इसकी ओबेसिटी, बहुत सही लग रही है ये। शैडो हमारी बन चुकी है। अगला काम है अभी हमारा कि इस पर वो जो अपने बॉडी पे जो रेन इफेक्ट डालना, तो उसके लिए भी एक बैकग्राउंड या PNG आप बोल सकते हैं। तो मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी फ़ोटो में आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो मैं उसे ऐड कर लेता हूँ यहाँ पर। देखिएगा अभी आपको ब्लैक बैकग्राउंड हटाने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंड पे जाके आपको स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद आप देख सकते हैं पूरा ब्लैक बैकग्राउंड हट गया है, लेकिन यहाँ पे देखिए रेन बहुत ज़्यादा है तो मैं इसे इरेज कर लेता हूँ। इरेज वाले ऑप्शन पे जाना है इसे और आपको देखिए फेस वगैरह से आपको धीरे धीरे इसे इरेज करना है। पूरा इरेज मत कर दीजिए, नहीं तो इफेक्ट सही नहीं लगेगा। वो हल्का हल्का आपको इरेज करना है, हार्डनेस और ओबेसिटी कम कर तो यहाँ थोड़ा सा। और अब उसके बाद आपको इसकी ओबेसिटी जो कम कर देनी है, ओबेसिटी आपको अराउंड 67 पे इधर रखनी है। ये तो हमारा काम हो गया। अभी इसे सेव करते हैं और इसकी लाइटनिंग रिटचिंग के लिए हम चलते हैं अपने लाइटरूम एप्लीकेशन में। तो यहाँ से मैं इसको सेव कर लेता हूँ। अभी हम ओपन करेंगे अपना लाइटरूम एप्लीकेशन। तो ये रहा। मैं लाइटरूम का भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप लाइटरूम एप्लीकेशन आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा फ़ोटो, इसे आपको ऐड करना है। ऐड करते ही 1 फोटो सक्सेसफुली इम्पोर्टेड आ जाएगा। फिर आपको वो फ़ोटो को ओपन कर लेना है अपने लाइटरूम में। फिर आपको एक सूरज जैसा आइकॉन दिखेगा, वहाँ से आपको लाइटनिंग सेकंड तो एक्सपोजर डाउन कर दीजिएगा, कॉन्ट्रास्ट भी डाउन, हाइलाइट्स को कमी नहीं हाइलाइट्स को ज़्यादा रखते हैं इसमें इस फोटो के हिसाब से। शैडोज़ को बढ़ा दीजिएगा, वाइट को हल्का सा बढ़ा दीजिएगा और ब्लैक्स को थोड़ा सा कम। बस इससे लाइटनिंग थोड़ी ब्लैक इफेक्ट आ जाएगा, जिससे सही लगती है फ़ोटो एकदम। उसके बाद आपको इधर जाना और टेम्परेचर को इसको लो कर देना है। टेम्परेचर लो करने के बाद सैचुरेशन को भी हल्का सा कम करना है इसे। उसके बाद आपका जो नया नेक्स्ट काम है उसे अपने मिक्स टूल पे जाना है और जितने पीछे के कलर्स है 1-2 उन सब की सैचुरेशन को पहले डाउन करना है। लुमिनस भी डाउन कर सकते हैं आप। तो आपका जो ब्लू कलर उस पर मेन चीज़ है, तो उसकी का क्या करना है आपके लिए, तो पहले आपको इसकी जो लुमिनस उसको हल्का सा डाउन करना है और सैचुरेशन को अपने हिसाब से रख सकते हैं और ह्यू को थोड़ा सा प्लस के साइड लेके जाना है। इससे एक मस्त कलर इफेक्ट आ जाएगा आपके टी-शर्ट पे और बैकग्राउंड पे, रियलिस्टिक लुक लगेगा उससे आपको फोटो का। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा टेक्सचर और क्लियरिटी, आपको हल्की हल्की बढ़ा देनी है। अपने हर फोटोज़ में थोड़ी थोड़ी बढ़ाती रहिएगा, क्योंकि वो टेक्सचर और क्लियरिटी से मस्त लगता है। विंगनेट थोड़ा सा माइनस की साइड रखना है। और ये देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा ग्रेन को बढ़ाना है, उसकी साइज़ को कम करना है। इससे बहुत ही अच्छा लुक आ जाता है आपकी फ़ोटो पर। ये देखिए कुछ इस तरह सा लुक आता है आपकी फ़ोटो पर, डॉट डॉट जैसा। तो बहुत ही सही लगता है उससे, फ़ोटो की मतलब क्लियरिटी सही लगती है उससे। फिर आपको लास्ट स्टेप है शार्प करना है फ़ोटो को, और यहाँ पे एक ऑप्शन है नॉइज़ रिडक्शन और कलर नॉइज़ रिडक्शन। दोनों को हल्का हल्का आप अपने हिसाब से इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी एडिटिंग कंप्लीट हुई गाइस। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।